मिस्टर मनोज, प्लीज पिक अप द कॉल। मनोज जी, आपका कॉल आ रहा है। मनोज जी, आपको कोई दिल से याद कर रहा है। दो बातें प्यार से कर मिस्टर मनोज, प्लीज पिक अप द कॉल। दो लम्हे प्यार से भरे मनोज जी, आपको कोई दिल से याद कर रहा है। बातें प्यार से मिस्टर मनोज, प्लीज पिक अप द कॉल। बस दो लम्हे मनोज जी, आपको कोई दिल से याद कर रहा है। मिस्टर मनोज, प्लीज पिक अप द कॉल। मनोज जी, आपका कॉल आ रहा है। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.